अपने डॉक्टर खुद बने चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको हिचकी के बारे में जानकारी दूंगा। कई व्यक्तियों को लगातार हिचकी आ जाती है, 1-2 दिन आदमी परेशान हो जाता है। कई बार किसी मीटिंग में बैठे हैं, गैदरिंग में हैं या कहीं ऐसी जगह पे जहां और भी लोग हैं और किसी को हिचकी स्टार्ट हो जाए तो पोजीशन बड़ी अकवर्ड हो जाती है। इसका क्या उपचार करे, क्या दवाई खाए, समझ नहीं आता है, परेशानी हो जाती है। तो इसके लिए मैं आपको कुछ एक्यूप्रेशर के बिंदु बताऊंगा कि जिनको प्रेस करने से हिचकी से का उपचार किया जा सकता है, और कुछ होम रेमेडी बताऊंगा। तो एक्यूप्रेशर पॉइंट में सबसे पहले दोनों हाथों की मिडल फिंगर, ये जो मध्यम उंगली है, इसके नाखून से ज़रा ऊपर पहले पोर पे, इस जगह पे ऐसे नीचे सपोर्ट देके अंगूठे से ऐसे थोड़ी देर प्रेस किया और हटा लिया। थोड़ा प्रेशर दिया, हटा लिया, प्रेशर दिया, हटा लिया, प्रेशर दिया, हटा लिया। ऐसे 5 बार 7 बार ये ट्राई कर सकते हैं। फिर दूसरे हाथ की इसी उंगली पे, मध्यम उंगली पे ही यहाँ पे दबाया, हटा लिया, थोड़ी देर दबाव दिया, हटा लिया, थोड़ी देर दबाव दिया, हटा लिया। 5 बार 7 बार यहाँ पे दबा सकते हैं। नंबर 2, दोनों हाथों में ये थायराइड का प्रतिबिंब केंद्र है, इसके ऊपर ऐसे प्रेशर दें। थोड़ी देर प्रेशर दिया, दबाव दे के रखा, हटा लिया, दबाव दे के रखा, हटा लिया। 5-7 बार ऐसा कर सकते हैं। फिर यहाँ स्टमक पे, ये स्टमक का रिफ्लेक्स पॉइंट है, यहाँ पे थोड़ा दबा दिया, ऐसे अंगूठे से दबा दें। फिर ये किडनी का रिफ्लेक्स पॉइंट है, यहाँ दबा दें। पाँच के बार दबा दें, काफ़ी है। फिर ये आंतों का, आंतड़ियों का रिफ्लेक्स पॉइंट है, दोनों हाथों में ऐसे थोड़ा थोड़ा दबाव दे दें। नंबर 3, जीभा को बाहर निकाल के, अपनी जीभा को काफ़ी बाहर निकालें, जितना निकाल सकते हैं। फिर इसको फोल्ड करके रखना, उंगलियों से दबा के रखना है। कैसे करेंगे? ऐसे जीभा को सब बाहर निकाला, फिर ऐसे इसको दबा के रखना है। मैं फिर ट्राई करता हूँ, फिर आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। सारी जीभा को बाहर निकाला ऐसे, और इसको पकड़ के रखा है ऐसे थोड़ी देर। एक बार इसको फिर ट्राई करते हैं। पूरी जीभा को बाहर निकाला और इसको थोड़ी देर पकड़ के रखा। ऐसे 1 मिनट पकड़ के रखेंगे। हिचकी को बंद करने में बहुत काम करेगा ये। इसके अलावा 2 एक्यूप्रेशर पॉइंट और हैं, ऐसे बैक साइड में। ये C1 रीढ़ की हड्डी का पहला यहाँ से शुरू होता है, ये जो डीप जगह होती है यहाँ। तो यहाँ पे हम उंगली से ऐसे रोटेशन, दबाव देते हुए रोटेट भी करेंगे, अंगूठे से भी कर सकते हैं ऐसे ऐसे यहाँ मूवमेंट देंगे। फिर यहाँ दोनों तरफ, ये जो गर्दन की और खोपड़ी की जो मिलन रेखा है यहाँ, तो दोनों तरफ यहाँ ऐसे प्रेशर देते हुए बाहर की तरफ जाएंगे। एक बार इसको आप दोबारा देख लें। यहाँ पे तो क्लॉकवाइज
एंटी क्लॉकवाइज प्रेशर देना है, फिर ऐसे जाना है दोनों तरफ, तो ऐसे दोनों तरफ बराबर जाते गए, ऐसे। दूसरी बार किया, फिर तीसरी बार किया, ऐसे 3 से 5 बार कर सकते हैं। और नंबर 5, यहाँ पर ये जो C1 से C7 तक जो 7वां वर्टेब्रा है यहाँ, और नीचे थ्रेसिड शुरू हो जाता है, इस जगह पे सारा उंगलियां रख लें 3-4 इकट्ठी, और यहाँ पे प्रेशर दें। अंदाजे से आप ऊपर से भी देख लें, यहाँ करके, यहाँ कर क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। तो ऐसे हम करें। इन 5 प्रेस पॉइंट में से 1, 2, 3 कोई भी आदमी आजमा सकता है इसको, जो सुविधा के मुताबिक 1 कर लो, 2 कर लो, हिचकी ही तो रोकनी है, उसके लिए प्रयास करना है। होम रेमेडी में हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, घर पे बैठे हैं, वहाँ सब चीज़ें मिल जाती हैं। हिचकी लगी है, आदमी परेशान हो रहा है, कोई भी है, तो आप उसको उपचार भी दे सकते हैं, खुद को है तो भी उपचार पा सकते हैं। तो इसके लिए जहाँ तक जानकारी है कि हींग बाजरे के दाने के बराबर या सरसों के दाने के बराबर थोड़ी मात्रा में लेके उसको गुड़ में या केले में डाल के खा सकते हैं। नंबर 2, नींबू काट कर उस पर थोड़ा नमक लगा के, काला नमक लगा के उसको चूस सकते हैं, या पुदीने के पत्ते चूस सकते हैं। ठंडा पानी जो फ्रिज में रखा होता है उससे गार्गल कर सकते हैं, गरारा कर सकते हैं, या फिर बर्फ़ का एक छोटा सा टुकड़ा लेके उसको चूस सकते हैं। तो इन में से भी जो होम रेमेडी आपको पसंद आए उसको आप ट्राई करके देखें, तो हिचकी बंद हो जाएगी। और हम कर भी क्या सकते हैं, इसकी कोई ख़ास औषधि और कोई तरीका होता भी नहीं है। तो ये एक 2 चीज़ें, एक्यूप्रेशर पॉइंट और ये थोड़ी होम रेमेडी आप ट्राई करें, और आपको इसका लाभ लगे तो ज़रूर दूसरे लोगों तक भी इसको शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।